बदलते मौसम में कुत्ते को बलगम वाली खांसी होगी, मतलब कुछ निकालने के अंदर से कोशिश करेगा और खांसेगा और सफेद सफेद तरह का निकालेगा। वैसी कंडीशन में आपको क्या करना है, लॉजिकफ का सिरप आता है या म्यूकोलाइट का सिरप आता है, दोनों में से कोई भी सिरप देना है। साथ में शहद और उसमें 6-7 नींबू की ड्रॉप मिला के सुबह दोपहर शाम 2-3 दिन तक छटानी है, बिल्कुल जो है वो दूर हो जाएगा। ग्रीन टी का वाटर जो है 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम यूज करिएगा, 3 दिन बिल्कुल दूर हो जाएगा। 7651898716 पे मेरा व्हाट्सअप नंबर है। डोज यहाँ पे पूछ लेना मुझसे, सबकी डोज अलग अलग होती है। बाकी मेरा QR कोड भी है, इस पे डोनेट भी कर देना ताकि हम आपकी सेवा ऐसे ही करते रहें। जय हिंद, जय भारत।